फिल्मों के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं जानकर आपके भी होश उड़ने वाले हैं। और लास्ट वाली चीज तो सच में चौंका देने वाली है। सबसे पहले फिल्मों में जो बारिश के सीन होता है उसे देखकर आप यही सोचते होंगे कि ये रियल बारिश की आवाज होगी, लेकिन असल में वो जलते हुए पिक के मांस की आवाज रहती है। नेक्स्ट, फिल्मों में जब फाइट सीन होते हैं तो उसमें आपको हड्डियां टूटती हुई जरूर सुनाई दी होंगी और असल में वो सैलरी यानी कि अजवाइन को तोड़ने की आवाज होती है। फाइनली ज़ॉम्बी मूवीज में जब कोई ज़ॉम्बी किसी को बाइट करते हैं तो उस समय जो आवाज आती है उस आवाज को बनाने के लिए बस एक टमाटर को कुछ इस प्रकार खाना पड़ता है। और ऐसी ही बेहतरीन वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।